सर्दी का मौसम शुरू हो गया है और साथ ही ट्रेनों का लेट होना भी कवायद के बीच सोशल मीडिया पर ट्रेनों की तुलना और आयु सीमा में बढ़ रही है। लेकिन 62 साल की आयु वर्ग तक के नए ट्रेन लेट होने की सूरत में यात्रियों के लिए आवेदन कर की व्यवस्था की है। इसके तहत जब कोई ट्रेन लेट होगी तो इसकी जानकारी के अनुसार सेवानिवृत्त पहले सुविधा कई ट्रेनों के लिए आवेदन कर भारतीय रेलवे की आयु 65 वर्ष तक है। 373 मंडल में इन दिनों अलग अलग ट्रेन लेट में सेवानिवृत्त के जरिए आवेदन कर रहे हैं। सेवानिवृत्त रेल कर्मचारी 12 जनवरी तक आवेदन कर सुपरफास्ट और प्रीमियम ट्रेनों के लिए बीकानेर मंडल की सभी शाखाओं में रिक्त पद सेवा की शुरुआत 4 नवंबर को पहले ही किया जा चुका है। ये भी कुछ ट्रेनों तक ही सीमित थी। इस योजना में कार्ड पर भी शामिल हो अपना नंबर रेल मंत्रालय के एक अधिकारी ने बताया निवृत्त होने वाले हैं। ऐसे कार्मिकों को 3 माह पहले ही आवेदन करना होगा। संख्या का बाद में पता चलेगा। बीकानेर मंडल की लगभग सभी शाखाओं से पद रिक्त हैं। इसमें सेवानिवृत्त कार्मिकों को लगाया जा सकता है। अब 12 जनवरी तक आवेदन जमा किए जाएंगे। इसके बाद संख्या का पता चल सकेगा। CR कुमावत, वरिष्ठ वाणिज्य मंडल प्रबंधक। इन शाखाओं में पद रिक्त जानकारी के अनुसार बीकानेर मंडल की विभिन्न शाखाओं में करीब 522 पद रिक्त हैं। इसमें वाणिज्य शाखा में 59 पद रिक्त हैं, जिसमें 36 पद टिकट चेकिंग स्टाफ के और 23 पार्सल घर में रिक्त है। इसी तरह ऑपरेटिंग संचालन में ग्रुप डी के 326, इंजीनियरिंग शाखा में 59 पद रिक्त है। रेलवे ये पद भर सकता है। इसके लिए सेवानिवृत्त कर्मचारियों को मौका दिया जाएगा।